welcome back to my YouTube channel. So today is 2nd of October and it's a holiday. So हम लोग जा रहे हैं अभी ट्रिप पे। बाद में बताऊंगी कहाँ जा रहे हैं, अभी के लिए तो नहीं बता रहे। तो इट्स आई गेस 7:15 हो रहा है सुबह का। हाँ ऑलरेडी सुबह का ही होगा, रात का तो ही ना होगा। हम लोगों ने सोचा था कि कल रात बारिश होगा, तो हम लोग डर रहे थे कि कैसा होगा वेदर, बट इट्स अ नाइस डे, सनी डे नो। अंधेरा हो रहा है। ओह नाइस, कम दिस साइड नाउ। ये प्रियंका, इंद्रानी, जन्नत। কোনটো বাস এটু নে ইটু? सो हम लोग अभी है वे आई गेस एटू है ऑन आवर वे। दिखाते रहेंगे कहाँ जाते हैं। क्या हुआ तुमको? Let's go. Hello everyone. Hi Inu, एकदम रेड लिपस्टिक लगा के। This is Ume, cute. This is Liku, as usual छुपते हुए। Hi मेघा, hi ज्योति। Hi darling. Hey. So let's go. Let's go. हाँ निकालो चॉकलेट चाहिए। चॉकलेट डोरेमोन माल। तो हम लोग अभी आए थे इधर में तेल भराने। इट्स ऑलरेडी 7:50। ओह रिचा शुरू ही नहीं हुआ यार, आज तो शुरू भी नहीं हुआ। वही आज क्यों इतना वो है ना, कोई बोलेगा। 9:30 हम लोग अभी भी ऑन द वे है, अभी भी नहीं पहुंचे हैं और सर दर्द कर रहा है। हम लोग अभी रुके हैं इस यहाँ पे और एक फॉल है, इसका नाम है त्रिशी फॉल्स, जो क्रांगसुरी से पहले है। तो अभी हम लोग इधर में 1-1.5 घंटा रुकेंगे, उसके बाद क्रांगसुरी के लिए निकलेंगे। तो या लेट्स गो। इट्स रेनिंग और व्हाट? नहीं इट्स नॉट रेनिंग। हम लोग त्रिशी फॉल जाने वाले हैं। कितना दूर है इधर से? आधा घंटा लगेगा जाने में, आधा घंटा लगेगा आने में, और फिर उधर रहेंगे 1 घंटा। ओके यस
Sumia. Wait, I'll show you the view. See the view. उमे चलो, अभी इधर से 1 घंटा नहीं, आधा घंटा चलना है। हाँ, चलो। तो सुंदर है बैकग्राउंड। मेरा भी बैग भारी है, सबका ही भारी है। दिस इज नेहा, स्मृति, रिचा, केजी, मंशा। So beautiful. कहाँ जा रहे हैं? लोग जा रहे हैं अभी तिरसी फॉल्स में। हाँ। तिरसी फॉल्स क्रांगसुरी में, और अभी एक घंटा बाकी है। हाँ। हम लोग को ट्रेकिंग करके जाना है तिरसी फॉल तक। हम इनका कितना सुंदर है व्यू। आ जाओ। वाव, नाइस नाइस। ये है इनू। हाय इनू, तुम्हें चश्मा तो खुली दिया। On our way, so कितना सुंदर है, all greenery। मैं तो इधर से जाऊंगी, इधर से जाएंगे, नहीं इधर से जाएंगे। ओके, वाव, सी कितना सुंदर है। मेरे चल go down. See? Wow. तो हम लोग अभी और नीचे जाएंगे। आइए तो सेल्फी सेल्फी सेल्फी। अभी चलते हैं वापस ऊपर। इतना सुंदर था, इतना सुंदर व्यू। मेरा मूड बैग अभी हम लोग जा रहे हैं ऊपर में और मेरा ये चेन उलझ गया है। इट्स ओके। तो अभी हम लोग बस में वापस जा रहे हैं। अभी क्रांगसुरी के लिए भी निकलना है। ऑलमोस्ट रेनिंग ऑल्सो, थोड़ा थोड़ा
वो है मिस इनामा। और अभी बारिश भी हो रहा है। आई होप क्रांगसुरी में बारिश ना हो, बिकॉज मुझे पानी के नीचे भी जाना है, मतलब पानी में उतरना है। ओए जल्दी आ, इधर में अच्छा है। ओके मैं थक गई, इधर तो देखा है ना। ऑलमोस्ट टायर्ड, इट्स रेनिंग ऑल्सो। अभी हम लोग बस की तरफ जा रहे हैं। देन विल गो टू क्रांगसुरी। यो ओह थैंक यू, ओह क्यूट। कम इंद्राणी।